आज मैं आपके लिए नानी और दादी माँ के तरीके से लाई हूँ एक नुस्खा। इसके लिए आपको 7 काली मिर्च, 7 तुलसी के पत्ते, इसे अच्छी तरह से कूट लीजिए। तब तक कूटिए जब तक ये मिक्स होके बारीक ना हो जाए। जैसे ही इसका बारीक बुरका बन जाए तो इसे कटोरी में निकाल लीजिए। ये मिक्सचर दमा और कफ के लिए बेहतरीन इलाज है। इसे आप बच्चों को 7 दिन और बड़ों को 10 दिन दीजिए। ये खिलाने के बाद 5 मिनट पानी नहीं दीजिए। इसे खाते ही दमा और कफ से आपको राहत मिलेगी।